की व्यवस्थित तपास तुम्ही पुढच्या गोष्टींकडे गेलच नाही पाहिजे अरे तो ये सारे छोटे छोटे जो फैक्टर्स है मैडम इसके बाद आता है कि जबरे की सर्जरी की आवश्यकता है कि पण सर्जरी म्हटले की खर्च हा आलाच yes. ही सर्जरी कंपेरेटिवली खर्चिक आसू शकते का दिस इज ऑल्सो वेरी वैलिड क्वेश्चन काफी टाइम एटलीस्ट जैसे आपने ये अभी पूछा <laughs> ही सर्जरी के माला वर्त का ही डाक वगैरह दिस का स्टीचेस दिस का चोट बाहर से है वो तो बाहर से हम रिपेयर कर सकते हैं <laughs> नमस्कार मित्र मैत्रिणी का नवीन चर्चा सत्र मयूरी पाटिल तुम मनापासन स्वागत करते आजचा आपला चर्चेचा विषय आहे जॉ सर्जरी तर जबड्याची शस्त्रक्रिया का केली जाते कोणाकडून करून घ्यावी आपण नेमकं ऍक्सिडेंट झाल्यानंतर किंवा आपण बाथरूम मध्ये पडलोय अशा काहीतरी गंभीर समस्यांसाठी जबड्याची शस्त्रक्रिया केली जाते कि आपण कॉस्मेटिक साठी म्हणजे आपण चांगलं दिसलो पाहिजे यासाठी पण ही शस्त्रक्रिया केली जाते का या सर्व प्रश्नांची उत्तरे देण्यासाठी आज आपल्यासोबत आहे पुण्यातील प्रसिद्ध ओरल अँड और मॅक्झिल फेशियल सर्जन डॉक्टर प्रियदर्शनी बॅनर्जी स्वागत आहे मॅम तुमचा आजच्या या पॉडकास्टमध्ये तर आजचा हा पॉडकास्ट मराठीतूनच होणार आहे आणि अर्धा हिंदीतून होणार आहे कारण मॅम हिंदी, हिंदी भाषिक आहे त्यामुळे मॅम आपल्याला आपल्या प्रश्नांची उत्तरे हिंदीतून देणार आणि मी त्यांना मराठीतून प्रश्न विचारणार जसं तुम्ही आधीच्या पॉडकास्टला प्रेम दिलंय तर या पॉडकास्टला सुद्धा भरभरून प्रेम नक्की द्या जबड्याची शस्त्रक्रिया ही का केली जाते uh firstly thank you so much <laughs> आप सबको धन्यवाद फॉर हैविंग मी ओवर एंड अभी जैसे मयूरी ने, ने मुझसे पूछा uh, जबरे की सर्जरी या hmm. फिर जॉ सर्जरी uh, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जिस जो आपने पूछा hmm. है किया क्यों जाता है या hmm. होता क्या है इन द फर्स्ट प्लेस जॉ सर्जरी जबरे की सर्जरी एज ए नेम सजेस्ट नाम में ही वो प्रोसीजर सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है यानी आप लोग खुद समझ सकते हो हमारा जबरा यानी जो हमारा फेस का बोन है उसमें ऊपर एंड नीचे जो हम जबरा बोलते हैं जिसमें हमारे दांत बैठते हैं जो हमें खाने में मदद करता है ऑब्वियसली सिंस इट्स अ पार्ट ऑफ द फेस चेहरे का हिस्सा है तो दिखने एस्थेटिक्स कॉस्मेटिक वो hmm. भी एक रोल होता है okay. अभी जॉ की सर्जरी या जबड़े की सर्जरी कई प्रकार के होते हैं और कई कारणों के वजह से हो सकते हैं एक्सीडेंट बहुत कॉमन है आजकल आप इंडिया में उसकी मात्रा देखो मैं ऐसा तो है कि आज पर जॉ सर्जरी है एक्सिडेंट ज्यादा है बाइक वरुण कारण कि बाथरूम मध्य पड़ ला जॉ लरी तो आज पर व्यक्ति सर्जरी सजेस्ट की तक गांव सर्जरी के लिए जेवा एक्सिडेंट करेक्ट करेक्ट um, इसमें मैं एक सही चीज बताऊंगी जो उसने काफी अच्छे से पॉइंट आउट किया है कहीं भी गिर जाना एक्सीडेंट होना कार रोड ट्रैफिक जिसको हम बोलते हैं या फिर कई के वजह से हुँ. ये सारे आते हैं अंडर ट्रॉमा यानी एक्सीडेंट कैटेगरी के ये बहुत मेजर और इम्पोर्टेंट इन फैक्ट इमरजेंसी सर्जरी बोल सकते हैं ये एक कारण है जबरे की सर्जरी okay. लेकिन um, जैसे हम बोलते हैं ये सिर्फ सोल रीजन यानी इसके अलावा एक्सीडेंट के अलावा भी जबड़े की सर्जरी होती है और हो सकती है okay. उसके भी कई कारण हैं कई प्रकार के mm -hmm. जैसे अभी मैंने बोला खाने पीने में किसी को दिक्कत हो रहा mm -hmm. उसके वजह से हो सकती है okay. किसी को गांठ हो जबड़े में एक गांठ इधर द अपर जॉ यानी ऊपर के जबड़े का या नीचे के जबड़े का okay. जिसको हम पैथोलॉजी बोलते हैं उसके okay. वजह से सर्जरी हो सकती है ट्यूमर सिस्ट बहुत mm. सारे कैटेगरीज से काफी लोग कॉस्मेटिक यानी एस्थेटिक रीजन से करते हैं ओके काफी लोगों का कंसर्न कैसा होता है हमारे दांत आगे है जॉ लाइन अच्छी हो, नहीं हो, हो, हो. है फिर सारे अनेक प्रकार है काफी बच्चों के आपने सुना होगा क्लेफ्ट लिप एंड पैलेट जिनको होता है कंटेन होट की सर्जरी ये भी हमें लिप तो है उसमें, लेकिन जबरा इन्वॉल्ड है तो ये काफी कारण जिसकी वजह से वजे जबरे की सर्जरी पॉसिबल है या करने की आवश्यकता हो सकती है माझ्या दात समोर आहे किंवा जबडा थोडासा वाकडा आहे तर, तर अशा सुद्धा आपण जॉ सर्जरी तुम्ही सजेस्ट कर करणार का मेरी ब्रेसेस असतात बऱ्याच वेळा आणि ब्रेसेसला थोडं क्लीन करणं त्याला व्यवस्थित ठेवणं हे खूप अवघड जातं तर जॉ सर्जरी ही यावरच परमानेंट सोल्यूशन हो सकता का करेक्ट करेक्ट वेरी ट्रू वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैं बोलूंगी कंट्रोवर्शियल यस इट इज इंटरेस्टिंग क्लिप का ट्रीटमेंट यानी तार का ट्रीटमेंट एक सही ट्रीटमेंट है डेफिनेटली okay. सही ट्रीटमेंट है लेकिन क्या इसकी आवश्यकता हर एक व्यक्ति को है हुँ. ये क्वेश्चनएबल है काफी लोगों को जिनको स्केलेट यानी हड्डी में अगर आपका किसी तरह की जैसे आपने बोला उनको कुछ सीधा नहीं है कोई चीज हड्डी टेरे होते हैं यानी क्लिप ट्रीटमेंट से सही हो सकता है okay. पर अगर अगर हमें जबरे का इलाज करना okay. है अगर डिफेक्ट उसमें है okay. तो हमें जबरे की सर्जरी करना एक परमानेंट एंड राइट ट्रीटमेंट okay. मैं कहूँगी इस केस में ओके क्लिप ट्रीटमेंट गलत नहीं है बट वो एक पार्ट ऑफ द प्रोसीजर हुआ okay. पार्ट ऑफ द ट्रीटमेंट हुआ okay. अगर किसी को तो डिफेक्ट या खाने में दिक्कत हो रही है या फिर देखने में जैसे आपने बोला काफी लोग के जबरे आगे है यह जबरा बहुत पीछे है यह फेशियल एसिमेट्री कर रहा है यानी काफी लोग आते हैं कि मैडम मेरा जो चेहरा है वो राइट और लेफ्ट साइड में समान नहीं दिख रहा है इन सबके लिए जबरे की सर्जरी विल बी द राइट ट्रीटमेंट ऑप्शन ये सही रहेगा देन फॉर समथिंग जिसमें सिर्फ आपके दांत ठीक हो रहे प्रॉब्लम जहाँ है उसका सोल्यूशन भी उसी के सर्जरी से परमानेंट सोलूशन निकल म्हणजे आजकाल असं होतं की दिसणं खूप महत्वाचं झालेलं yes. आहे आणि बऱ्याच वेळा असं होतं की तुमचा जर चेहरा व्यवस्थित नसेल तर कुठेतरी आपण आपला आत्मविश्वास पण कमी होतो कॉन्फिडन्स जो आहे आपला तो तो पण खूप कमी होतो तर युथ मध्ये असं खूप आहे नाही का आजकाल त्यावर म्हणजे ही सर्जरी एक उपाय ठरू शकते हो पोस्ट या 2025 mm -hmm. में देखा आ, दिस इज द एरा ऑफ इंस्टाग्राम एरा ऑफ फोटोग्राफ्स हो तो इसमें टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई इतनी आगे बढ़ गई है so. सब लोग के पास एक स्क्रीन है आ, अच्छा दिखना हो, बहुत ज्यादा जरूरी चुकी से गोष्टी नत्मविश्वास जर बूस्ट होता ना करे करे काफी लोगों को जो कॉन्फिडेंस है जॉब इंटरव्यू में लगता है काफी लोगों को वो कॉन्फिडेंस अपने प्रोफेशनल फील्ड में लगता है म्हणजे अपघातानंतर म्हणावं किंवा तुमच्या कॉस्मॅटिक रिझन साठी म्हणावं तर तुम्ही एनी रिझन म्हणजे तुमचे जॉश रिलेटेड जर तुम्हाला काही प्रॉब्लेम असेल तर तुम्ही जॉ सर्जरी करू शकता ही सर्जरी केल्यानंतर मला वरतून काही डाग वगैरे दिसतील का स्टिचेस दिसतील का बरचा ना सर्जरी के डाकस दिखता कमी हो तो रहे। रहे। तर नहीं कि सर्जरी कर स्टार्स डाक जॉ सर्जरी अभी ये जो जॉ सर्जरी है जैसे मैंने बोला कहीं कारण के वजह से सकता है अगर आप एक्सीडेंट के वजह से हो रहा है आप गिर गए हो चोट बाहर से है वो बाहर से हम रिपेयर कर सकते हैं अगर आप ये फंक्शन यानी आपको खाने पीने में तकलीफ हो रही हो अस्थेटिक यानी कॉस्मेटिक एनहेंसमेंट की वजह से कर रहे हो ये पूरे की पूरी जबरे की सर्जरी ऊपर के जबरे की या नीचे की जबरे की चेहरे यानी आपकी कैविटी मुँह के अंदर से होती है सिंस ये सर्जरी मुँह के अंदर से होती है टाके मुंह के अंदर होते हैं निशान या कोई भी कट मुँह के बाहर या चेहरे के बाहर फेस के स्किन सरफेस पे नजर नहीं आती है ओके okay. हम इसी तरह से करते हैं ये एक सॉर्ट sort ऑफ of आप बोल सकते हो प्लास्टिक सर्जरी है ओके okay. जिसमें ध्यान ये रखा जाता है कि इंसान को हम ऑलरेडी yeah. अच्छे हैं और yeah. बेहतर बनाने की कोशिश ओके okay. घाबरने सारे अभी का आवश्यकता नहीं है अपने वरतु अपने डाक वगैरह वेरी सेफ वेरी कॉस्मेटिकली साउंड वेरी सेफ ओके डाग वगैरे तुम्हाला काही वरतून दिसणार नाही आणि म्हणजे याच्यामध्ये असं तुमचा कॉन्फिडन्स लेवल जो डागांमुळे पण कमी होऊ शकतो तर ते पण या सर्जरी मधून बिलकुल होणार नाही कारण वरतून ही सर्जरी केलीच जात नाही जसं मॅमने सांगितलंय की पूर्ण इंटरनल तुमच्या जबड्याच्या आतमधली प्रक्रिया आहे आणि वरतून तुम्हाला त्याचे डाग वगैरे काही दिसणार नाहीये पण सर्जरी म्हटली की खर्च हा आलाच yes. तर ही सर्जरी

कोई भी सर्जरी uh, हो प्रोसीजर हो इसका कॉस्ट ना बहुत सारी फैक्टर्स जिसको बोलते हैं okay. उस पर डिपेंड करता है okay. एक होगा आपको सबसे पहले एक्सरे लेना है हम जब तक एक्सरे में हड्डी की कंडीशन जबड़े की कंडीशन नहीं देखते मेरे लिए कमेंट करना बहुत डिफिकल्ट है कि सर्जरी कौन सी लगेगी oh, oh. दूसरी मेरा खुद का देखना एक इन पर्सन कंसल्टेशन जिसको बोलते हैं आमने सामने बैठ के जो पेशंट का चेकअप हो बहुत जरुरी आहे टेक्नॉलॉजी का जमाना आहे बोले एक आमने सामने पेशंट का चेकअप होना ज्यादा बरुरी आहे आणि हे पण बरोबरच की व्यवस्थित तपासण्या झाल्याशिवाय तुम्ही पुढच्या गोष्टींकडे गेलच नाही पाहिजे म्हणजे तुमचा आधी जॉचं स्ट्रक्चर कसं आहे या सर्व गोष्टी जाणून घेऊनच पूरी yes. प्रक्रिया ही केली लिए पाइजे करे, करें करें तो ये सारे छोटे छोटे जो फैक्टर्स हैं मैडम इसके बाद आता है कि जबरे की सर्जरी की आवश्यकता है कि तो एक बार हम वो आ जाए डिसीजन पे कि चलो है उसके बाद आता है उसका कॉस्ट तो, फैक्टर जो बोलते तो, okay. हैं आ, सही बताए तो कॉस्ट गलत ट्रीटमेंट ज्यादा भी नाहीये हिसाब से सही ही आएगा। ओके तर आज आपल्याला जबड्याच्या शस्त्रक्रियेवर खूप छान माहिती भेटली तुम्हाला जर का या विषयावर अजून काही तुमच्या मनात प्रश्न असतील तर आम्हाला कमेंट बॉक्समध्ये तुम्ही नक्की विचारा आम्ही त्या प्रश्नांची उत्तरे मॅमकडून घेण्याचा प्रयत्न करूच पण तसंच आम्ही तुम्हाला त्यांचा इंस्टाग्राम आयडी डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये मेन्शन करतो तसेच त्यांचे अपॉइंटमेंट नंबर सुद्धा डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये मेन्शन करतो तुम्ही त्यांना डायरेक्टली कॉन्टॅक्ट सुद्धा करू शकतात किंवा आमच्या कमेंट बॉक्समध्ये कमेंट सुद्धा करू तुम्ही जर आमच्या चॅनलला सबस्क्राईब नसेल केलेलं तर चॅनलला सबस्क्राईब करा कारण अशाच आरोग्याशी निगडीत गोष्टींवर स्पेशालिस्ट सोबत चर्चा आम्ही तुमच्यासाठी घेऊन येणार आहोत तर तुम्ही ते मिस नाही करायला पाहिजे त्यामुळे चॅनलला सबस्क्राईब करा भेटूया आपण नंतरच्या चर्चा सत्रामध्ये तोपर्यंत धन्यवाद